आज की वीडियो में हम आपको अमरूद के फायदे के साथ साथ इससे होने वाले नुकसान के बारे में बताएंगे और बताएंगे अमरूद खाने का सही और असल तरीका अमरूद तो हम सब बहुत शौक से खाते हैं मगर अमरूद को खाने का सही तरीका किसी को नहीं मालूम और ना ही हमें ये मालूम है अमरूद खाने से हमें क्या क्या फायदे मिलते हैं और इससे हमें क्या क्या नुकसान हो सकते हैं आज की वीडियो में हम आपको अमरूद के फायद के साथ साथ इससे होने वाले नुकसान के बारे में बताएंगे और बताएंगे अमरूद खाने का सही और असल तरीका इसलिए इस वीडियो को शुरू से आखिर तक लाजमी देखें ताकि आप भी जान सकें अमरूद खाने के क्या क्या फायदे हैं और इससे क्या क्या नुकसान हो सकते हैं और जान सकें अमरूद खाने का सही और असल तरीका वीडियो शुरू करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें क्योंकि मैं ऐसी ही दिलचस्प और मालूमती वीडियोस लेकर आता रहता हूं चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद इसके साथ मौजूद बेल आइकॉन के बटन को दबाकर नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर दें ताकि आपको हमारी ईंदा आने वाली ऐसी ही तमाम वीडियो फौरी मिल सके और आप देख सकें हमारी वीडियो सबसे पहले तो चलिए शुरू करते हैं आज की दिलचस्प और इंटरेस्टिंग वीडियो अमरूद दिल के अमराज और पेट के अमराज में बहुत ही मुफीद होता है अमरूद खाने से दिल की धड़कन के मरीजों दिल की श्रेनों के मरीजों और पेट के अमराज में मुबतला अफराद को अफाका मिलता है इसीलिए शेखबू अली सीना ने अमरूद के मुतलक लिखा है कि अमरूद दिल के अमराज में बहुत ही मुफीद है इसीलिए अमरूद के मौसम में रोज़ाना कम अज़ कम एक अमरूद लाजमी खाना चाहिए चाहे वो कच्चा हो पक्का हो या जैसा आपको पसंद हो खा लें मगर ख्याल रखें अमरूद को कीड़ा ना लगा हो अमरूद साफ सुथरा और जायकेदार हो पेट के अमराज में अमरूद हमेशा नरम और जायकेदार ही खाएं अगर बीज सख्त लगे तो निकाल दें अगर बीज नरम लगे तो खा लें मगर बीमारी की शिद्दत में ना खाएं आजकल अमरूद की बहुत सी इकसाम काश्त की जाती हैं जिनमें सर फहरेस्त सदाबार और देसी अमरूद हैं आप कोशिश करें देसी अमरूद ही इस्तेमाल करें क्योंकि सदाबहार अमरूद देखने में जाजबे नज़र खूबसूरत बड़े बड़े और तोतिया कलर में होते हैं मगर गई से भरपूर नहीं होते इसके बरक़ देसी अमरूद छोटे गोल टीडे की शक्ल में पीले पीले होते हैं और गलाइय से बहुत ही भरपूर होते हैं इसलिए कोशिश करें हमेशा देसी अमरूद ही इस्तेमाल किया जाए जी हाँ दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा अमरूद खाने का सही और असल तरीक़ा ये तरीका किसी मर्ज में खाने के लिए नहीं है बल्कि अमरूद की ाइत और जैक़े का भरपूर फ़ायदा उठाने के लिए है ताकि आप अमरूद खाने का लुत्फ उठा सकें और साथ साथाइत भी ज़्यादा हासिल कर सकें इसके लिए हमें पांच चीज़ें पीस कर उनका मसाला तैयार करना है और वो पांच चीज़ें ये हैं नंबर एक सफ़ेद ज़ीरा नंबर दो बीदाना नंबर तीन सौ नंबर चार कलवंजी नंबर पाँच सफ़ेद संदल ये पांचों चीज़ें बराबर मक़दार में लेकर उनको पीस कर पाउडर बना लें और अच्छी तरह से मिक्स करके रख लें जब अमरूद खाने हो तो अमरूद की काशें काटें और इस पर हल्का सा सिरका छिड़क लें या लेमू छिड़क लें बाद में हल्का हल्का ये मसाला छिड़क कर अमरूद खाएं और मज़े उड़ाएं अमरूद की गजाइय के साथ आपको अमरूद जायकेदार और मज़ेदार लगेगा अमरूद खाने के जहां बहुत से फायदे हैं वहीं कुछ नुकसान भी हैं जिसके लिए एहतियात जरूरी है अमरूद मज़ेदार होने के अलावा पोटाशियम से भरपूर होता है इसलिए गुर्दे की पथरी वाले मरीज अमरूद ना खाएं पोटाशियम गुर्दे में पथरी बनाने में अहम किरदार अदा करता है बल्कि पोटाशियम ही पथरी बनाता है अमरूद खाली पेट नहीं खाना चाहिए जिनका मैदा कमजोर हो उनको फौरन कब्ज हो जाती है आजकल तो सभी का मैदा अक्सर खराब रहता है अमरूद रात को यानी सूरज डूबने के बाद ना खाएं क्योंकि रात को यह हजम नहीं हो पाता इसलिए पेट में दर्द की वजह बन जाता है अगर आपको लूज मोशन है तो पका हुआ अमरूद ना खाएं बल्कि कच्चा अमरूद खाएं अगर आपको कब्ज़ है तो कच्चा अमरूद ना खाएं बल्कि पका हुआ नरम अमरूद खाएं हाई ब्लड प्रेशर वाले मरीज अमरूद ना खाएं क्योंकि अमरूद में सोडियम भी काफ़ी मुकदार में होता है जो ब्लड प्रेशर हाई करने का सबब बनता है हाँ तो दोस्तों ये थे अमरूद से मिलने वाले फायदे और इससे होने वाले नुकसान उम्मीद है आप भी आंदा अमरूद खाने में एहतियात करेंगे वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाजमी लाइक कर दें बल्कि फौरन लाइक कर दें इससे हमारी हौसला अफजाई होगी मजीद हमारा साथ देने के लिए इस वीडियो को अपने रेलिटि और दीगर अहबाब को फेसबुक व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर लाजमी शेयर करें ताकि वो भी जान सकें अमरूद के फायदे और इससे होने वाले नुकसान के बारे में और जान सकें अमरूद खाने का सही और असल तरीका इस वीडियो में अब तक के लिए इतना ही जल्द मिलते हैं नई वीडियो के साथ जब तक के लिए दीजिए इजाज़त अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा आप बहुत सौ के लिए बहुत ही ख़ास हैं इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफिज़ पाकिस्तान जिंदाबाद